दोस्तों, मेरा नाम है अताउल्ला देसी प्रोग्राम के साथ। ये देखो जरीबा वाला साइड है जो हम वीडियो बना रहे हैं। ये देखो ये दरख्त हैं। तो अभी थोड़ा गाड़ी का दरवाजे का ये शीशा नहीं उतरता, ये वाला देखो, ये वाला शीशा नहीं उतरता। तो अभी इसको देखेंगे, चेक करेंगे क्या मसला है। ये है ना, ऑटोमेटिक है इसका। ऑटोमेटिक ये है। अभी इसको चालू करके आपको दिखाते हैं। ये स्विच लगाते हैं। ये अभी ये स्विच लगाएंगे। अभी ये देखो, ये है ना, ये मोटर ख़राब है, क्या मसला है इसको देखेंगे। ये नहीं उतरता। अभी इसको खोलते हैं। खोलने के लिए एक पेचकस, एक प्लास, एक टेस्टर। अभी इसके नट खोलेंगे। ये वाला नट लगा हुआ है और ये उतारेंगे, देखेंगे। और दूसरा ये है। अभी इसको खोल के निकालते हैं कवर, क्या मसला है चेक करते हैं। इंशाल्लाह देखेंगे, जो मसला है आपको दिखाएंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करो, शेयर करो और घंटे के ऊपर क्लिक करो। ये देखो सामने चिड़िया भी बैठी हुई है। ये तरीका वाला सही है, इधर कोई मैकेनिक भी नहीं आ सकता। अभी ये देखो, इनको खोल दिया। ये अभी ये वाला भी नट खोला है और ये नट खोलेंगे। अभी इसको कवर को उतारेंगे। अभी कुछ खोल दिया है, कुछ अभी बाकी है। अभी ये देखो, ये खोल दिया है, ये पूरा निकाल दिया है। अभी ये कवर निकाला है पूरा। इसको देखते हैं, चेक करते हैं। ये कवर को उतार के ये साइड में रख देते हैं। ये कवर उतार के वो साइड में रख दिया है। अभी इसको चेक करते हैं क्या मसला है, क्या ख़राबी है, फिर इंशाल्लाह बताएंगे आपको। अभी ये देखो सामान रखा हुआ है। ये देखो सामान रखा हुआ खोल के, ये देखो। अब ये खोला है पूरा। अभी ये है WT40, इसके साइड में मारेंगे। इसमें मारेंगे, देखते हैं अभी क्या होता है। अभी ये थोड़ा मार, अभी इसको खोला है। अभी ये सोचे है इसका, इधर से अगर डायरेक्ट लगाएंगे तो ये नीचे होएगा। अगर अभी इसको डायरेक्ट कर, अभी देखना इधर से। नीचे जा रहा है। अभी देखो ये उतर गया शीशा। तो अभी है इसका बटन का मसला। अभी बटन का मसला है, बाकी मोटर ठीक है, सब चीज़ ठीक है। अभी बटन इसका ख़राब है। ये बटन का है अभी, ये वाला है ना, ये वाला बटन ये ख़राब है। ये अभी इसका बटन लगाएंगे दूसरा वाला, फिर रेडी हो जाएगा। अभी ये देखो भाई, अभी इसका सेटिंग किया। अभी चालू करेगा ये स्विच। अभी देखना ये बटन है। अभी देखो, पहले बटन काम नहीं करता था। अभी ये ऊपर करेगा, ऊपर नीचे करेगा, नीचे। अभी ये बटन का ही मसला था। ये वाला है ना स्विच, ये वाला ख़राब था। अभी इसको बना के फिर नया लगाना पड़ेगा। अभी बाद में सेटिंग कर देगा पूरा, जिस तरह खोला था वैसा
वैसे वीडियो पसंद आए लाइक करो, शेयर करो। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह आपको खुश रखे। ये छोटा मोटा मसला जो है ना, ठीक है। ओके भाई, अल्लाह हाफ़िज़।